वेलकम टू टेकमाइंड कंप्यूटर्स। आज हम लोग एक ऑफिस पीसी बिल्ड करने वाले हैं। मेरे एक फ्रेंड को ऑफिस पीसी की ज़रूरत है। उसके ऑफिस में एक है ना डेस्कटॉप कंप्यूटर की ज़रूरत है जो ऑलराउंडर हो, ताकि जिस पे सारा काम हो सके। जियोनिक्स का SSD है 128 GB, एक i5 CPU है, सेकेंड जनरेशन प्रोसेसर है 2400। जैसा आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये है आपका प्रोसेसर i5 सेकेंड जनरेशन। ये सारे प्रोडक्ट मैंने ऑनलाइन ख़रीदे हैं और ये टोटल मिला के मुझे 6000 पड़े हैं। और 6000 पे एक ऑफिस पीसी बिल्ड करना काफ़ी चैलेंजिंग है। तो 6000 में टोटल प्राइस होगा ये आपके पीसी का। और ये पीसी पे आप किसी भी तरह का काम कर सकते हो, लाइक एडिटिंग वगैरह कर सकते हो। जनरल आपका वीडियो देखना हो गया 4K में, या आपका जनरल कंप्यूटिंग टास्क के लिए, आप ये डे टू डे वर्क के लिए आप इसको यूज कर सकते हो। तो वैसा ही अब मेरे फ्रेंड का रिक्वायरमेंट था उसके ऑफिस में, और इसके लिए मैंने ये पीसी बिल्ड कर रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये आपका फॉक्सिन का कैबिनेट है। ये फॉक्सिन का कैबिनेट लिया है मैंने, इसको रखा हूँ अपने, इसी पे हम लोग बिल्ड करेंगे, क्योंकि इसका बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और 1200 रुपये में ये पड़ा मुझे। जैसा आप देख सकते हो ब्लैक कलर का है, चारों तरफ ब्लैक कोटिंग है, और इसके वायर भी काफ़ी अच्छे हैं। तो एक स्टैंडर्ड जो आपको आप अगर चाहोगे तो 1000-1200 रुपये में आपको SMPS के साथ जेब्रॉनिक्स का आपको कैबिनेट मिल जाएगा। बट मैं एक कैबिनेट, अच्छा कैबिनेट चाहता था। जेब्रॉनिक्स वाला कुछ ज़्यादा ही चीप होता है, कुछ ज़्यादा ही डेलिकेट होता है, उसको आप इजीली ब्रेक वगैरह हो सकता है, उसके वायर भी अच्छे नहीं होते हैं। तो इसके लिए मैंने ये फॉक्सिन का लिया। ये मुझे 1200 में पड़ा। और इसका आप देख सकते हो लुक वगैरह, फिनिशिंग वगैरह बहुत अच्छा है। इसके साथ मैंने जेब्रॉनिक्स का मदरबोर्ड लिया है, जेब्रॉनिक्स H61 का मदरबोर्ड लिया है। ये आपको सेकेंड और थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर सपोर्ट करेगा, i3, i5 और i7। इसके अलावा इसमें डुअल कोर भी सेकेंड और थर्ड जनरेशन के डुअल कोर भी सपोर्टेड है। ये बोर्ड पे आपको 16 GB रैम सपोर्ट करेगा। आपको एक NVMe का स्लॉट भी मिलेगा। ये रहा आपका प्रोसेसर का स्लॉट। यहाँ पे हम लोग वो i5 सेकेंड जनरेशन वाला प्रोसेसर लगाने वाले हैं अभी। ये प्रोसेसर अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे मैं दिख रहा था, तो वहाँ पे कुछ 2000 रुपये, 2-2500 रुपये इसका बजट जा रहा था। और चूँकि मेरा बजट बहुत टाइट था, मुझे कम बजट में बिल्ड करना था पीसी, तो मैं कुछ गूगल पे मैंने और सर्च किया, तो मुझे एक डायनेमिक्स करके वेबसाइट मिला, और जहाँ से मुझे ये 1100 रुपये में i5 2400 का प्रोसेसर, यूज्ड प्रोसेसर मिल गया। बट ये इसमें आपको 1 साल की वारंटी भी मिली है। अगर प्रोसेसर में कुछ प्रॉब्लम होता है तो डायनेमिक्स वालों ने बोला है कि अब मैं ये प्रोसेसर आपका चेंज कर दूंगा। जनरली आपको प्रोसेसर वगैरह में प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर आपका एक बार प्रोसेसर सही से चल रहा है, आप एक बार यूज़ कर लेते हो, तो फिर वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। और i5 प्रोसेसर है, तो इसमें आपको 4 कोर और 4 थ्रेड्स मिलेंगे, जो आपको जनरल कंप्यूटिंग टास्क के लिए मोर देन इनफ है। इसका स्पीड है आपको 3.1 GHz। इसमें हम लोग जियोनिक्स का SSD लगाने वाले हैं 128 GB का। और ये पड़ा था मुझे कुछ 850 रुपये का। और अभी हम लोग थर्मल पेस्ट लगा के इसके ऊपर का फ़ैन लगा देंगे। प्रोसेसर के साथ उन्होंने फ़ैन भी दिया था फ्री में।
तो अभी आपका ये फ़ैन फिट हो गया है। अभी हम लोग कनेक्शन कर देते हैं और उसके बाद मदरबोर्ड को हम लोग फिट कर देंगे।
इसमें मैं यूज़ कर रहा हूँ हाइनिक्स का 4 GB का DDR3 रैम। आई नो 4 GB बहुत कम है आज के कंप्यूटिंग टास्क के लिए, लेकिन मेरा जो यूज़ है डे टू डे वर्क के लिए या ऑफिस पर्पज़ के लिए जो मेरा यूज है, उसके लिए मुझे 4 GB आई मीन ठीक है, 4 GB में मैं काम कर लूँगा। और इन द फ्यूचर मैं इसमें 8 GB का स्लॉट और एक 8 GB का स्टिक और लगा दूँगा। और ये आपका इसमें मैंने जेब्रॉनिक्स का SMPS यूज़ कर रहा हूँ, जेब्रॉनिक्स का 450 वाट का SMPS, और ये पड़ा था मुझे 600 रुपये का। ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हो।
अभी हम लोग का पीसी सेटअप हो चुका है और हम लोग इसको टेस्ट करेंगे। मीनवाइल अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एनिमेशन और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मैं हमेशा 1-2 वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए कीप वॉचिंग टेक माइंड कंप्यूटर।